हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में जाने वाले हैं बेटनिस्ट्रिल डीएक्स सिरप के बारे में। कब सिरप होती है, इसमें बेस्ट कॉम्बिनेशन मिला हुआ है। हर मेडिकल स्टोर में ही मिल जाती है। वार्ड कंपनी परचेज होती है और देखेंगे ये 100 ml की होती है। यूज के लिए बात करें तो अधिकतर ये कफ वाली या सर्दी खांसी होने पर ये मेडिसिन को यूज की जाती है। वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।